अमीनुल कादरी मलेगांव। لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم صدق الله العظيم غوث اعظم بمنے بے سرو ساما مدد قبلہ دین مدد کعبہ ایمان مدد منبر پر جلوہ گر مختوم گرامی وقار सरकार बंदा नवाज जैसुदराज रहमतुल्लाह ताला अलैह के सज्जादा नशीन जनाब खुसरो हुसैनी साहब किबला मद्दज़िल्लहुल आली कमरुल उलमा उस्ताज़ुल उलमा सरमाए अहले सुन्नत आबरू अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा शेख अबू बकर साहब वो जुमला उलमाए किराम अमायदीन शहर हाजरीन महफिल अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। हम पैगाम इंसानियत लेकर हाजिर हैं और अखलाकी कदरें तो मजबूर करती है कि मिंबर पर तशरीफ फरमा। सारे लोग हमारे लिए काबिल कदर हैं, बड़े अजीम हैं, मोहतरम हैं। अपनी गुफ्तगू का आगाज उनके नाम से लिया जाए, उनके नाम से किया जाए, लेकिन वक्त में इतनी गुंजाइश नहीं कि हम सारी शख्सियतों का नाम ले सके। हम अपने बुजुर्गों के तरीके पर अमल करते हुए उनकी नजर एक शेर करते हैं और आगे बढ़ते हैं। शिकारे माह के तस्खीर आफ्ताब करूं, शिकारे माह के तस्खीर आफ्ताब करूं, किसे मैं तर्क करूं, किसका इंतखाब करूं। आइए अपनी गुफ्तगू का आगाज करने से पहले अपने आका अनीसे बेकसा चारा साजे दर्दमंदा जनाबे अहमद मुजतबा मोहम्मद मुस्तफ़ा अरवाह नाफिदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकसपना में जिस तरीके से मैं पढ़ा हूँ, आप भी मेरे साथ मिलकर बआवाज़े बुलंद पढ़ें। الصلاه والسلام عليك يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا نور الله صلى الله تعالى عليك وسلم। दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना इबादत के लिए कुछ कम न थे करों बयां। इस्लाम वो अजीम तरीन मजहब है जिसने इंसानी कदरों को उजागर किया है। इंसान के हवाले से अब तक ये तय नहीं पाया था कि इंसान क्या है। लोगों ने अपने अपने जहनो दिमाग की इख्तिरात से ये साबित किया कि इंसान क्या है। किसी ने कहा इंसान बंदरों से पैदा होने वाले एक अजूबे का नाम है, किसी ने कहा इंसान सामाजिक जानवर है, किसी ने कहा इंसान सोशल एनिमल है। लेकिन जब इंसान को बंदरों से पैदा होने वाला अजूबा कहा जा रहा था या इंसान को सामाजिक जानवर का नाम दिया जा रहा था,
گویا یہ انسان اور انسانیت کی توہین تھی۔ تو قرآن مقدس نے انسان کو جو لقب عطا فرمایا اور جو شان عطا فرمائی اور جو ٹائٹل عطا فرمایا، آج بھی قرآن کے ان الفاظ پر انسانیت جھوم جھوم کر ناچ کرتی ہے۔ اور قرآن مقدس انسان کو نہ جانوروں سے پیدا ہونے والا عجوبہ کہتا ہے، نہ انسانیت کی توہین کرتا ہے، بلکہ قرآن انسان اور انسانیت کی تعریف کرتے ہوئے کہتا ہے، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو اچھی صورت پر پیدا فرمایا۔ لقد کرمنا بنی آدم، ہم نے بنی آدم کے سر پر تاج کرامت رکھا۔ وہ انسان جس کو اللہ نے سب سے پہلے انسان کی حیثیت سے جناب آدم علیہ السلام کی شکل میں پیدا کیا، انسان اتنا محترم ہے، انسان اتنا مکرم ہے، انسان اتنا عظیم ہے کہ فرشتے انسان کے آگے جھکے ہیں اور فرشتوں نے انسان کو سجدہ کیا ہے۔ یہی پیغام انسانیت لے کر اور انسانیت کا پیغام لے کر، گویا یہ پیغام انسانیت اہل سنت و جماعت کے مسلک کا پیغام ہے، مذہب اسلام کا پیغام ہے۔ قمر العلماء حضرت علامہ شیخ ابو بکر صاحب اسے لے کر کے پورے کرناٹک کی سرزمین کا دورہ فرما رہے ہیں۔ بہت طویل وقت نہیں اسی تفصیلی تقریر کی یہاں گنجائش نہیں، لیکن ایک بات میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں بہت مختصر میں، کہ اسلام کی تعلیمات ہی میں آپ کو انسانیت کا احترام ملے گا۔ اور چونکہ ہم اہل سنت و جماعت تصوف کے اور صوفیہ کے ماننے والے ہیں، تو صوفیہ نے انسانیت کی جو خدمت کی ہے اس کا تصور کہیں اور نہیں آپ کر سکتے۔ میں مبارک بات پیش کرتا ہوں شیخ صاحب کو اور ان کے رفقا کو کہ انہوں نے پیغام انسانیت کے لیے اس سرزمین کا انتخاب کیا جہاں واقعی انسانیت کی خدمت کی گئی ہے، یعنی ہمارے بزرگ حضور سیدی سرکار خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمت اللہ تعالی علیہ، ہمارے صوفیہ نے اپنی خانقاہوں سے انسانیت کی واقعی خدمت کی ہے اور مدینہ منورہ کے اس پیغام کو عالم اسلام کے سامنے پیش کیا ہے۔ آئیے میں انہی کے ملفوظات میں سے، ان کی تعلیمات میں سے ایک واقعہ پیش کرتا ہوں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ اسلام انسانی قدروں کو کیسے اجاگر کرتا ہے۔ بات انسان اور انسانیت کی ہے، لیکن انسانوں کے بعد جو مخلوق ہے جسے رذیل اور ذلیل مخلوق سمجھا جاتا ہے، اس سلسلے میں ہمارے بزرگوں کی تعلیم کیا ہے؟ حضور سیدی سرکار خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے ملفوظات میں فرماتے ہیں کہ اللہ نے ایک پیغمبر کو حکم دیا کہ آپ اپنی قوم کو یہ پیغام سنا دیں، اپنی قوم میں ایک عابد و زاہد ہے اسے ایک پیغام سنا دیں، قوم کے اندر ایک بہت نیک پرہیزگار بندہ رہتا ہے اس کو اللہ کا حکم پہنچا دے کہ چند دنوں کے اندر اس سرزمین پر اللہ کا عذاب آئے گا اور پوری زمین جو ہے جلا کر کے خاکستر کر دی جائے گی، بستی کے اندر نہ درخت بچیں گے نہ کوئی تنکا بچے گا، لیکن اس سرزمین پر اگر کوئی مکان بچے گا تو ایک رقاصہ اور فائشہ خاتون کا مکان بچے گا۔ اگر تم اللہ کے عذاب سے بچنا چاہتے ہو تو تم اسی کے گھر میں جا کر کے قیام کر لو، 3 دن تک مسلسل آگ برستی رہے گی اور آگ کی وجہ سے سارے لوگ جل کر کے خاکستر ہو جائیں گے۔ وہ بزرگ جو اللہ کا نیک بندہ تھا، پرہیزگار متقی تھا، جب اللہ کے نبی نے پیغام پہنچایا اس نے مسلے کو کاندھے پر ڈالا اور اس رقاصہ کے گھر کی طرف رخ کیا۔ جب وہ وہاں پہنچے تو انہوں نے کہا کہ میں تیرے گھر میں 3 دن قیام کرنا چاہتا ہوں اگر تو چاہے تو۔ اس نے کہا حضرت یہاں تو ایک آتا اور ایک جاتا ہے، آپ کو یہاں کیا کام؟ اس نے کہا مگر مجھے یہاں پر قیام کرنا ہے۔ بہرحال ایک کونا ایک گوشہ دے دیا گیا اور وہ وہاں پردے کے اندر اللہ کی عبادت میں مصروف ہو گئے۔ جب 3 دن کے بعد وہ وہاں سے نکلے ہیں تو نکلنے کے بعد کیا دیکھا کہ جل کر کے سارے مکانات خاکستر ہو گئے، تنکا تک نہیں بچا، پوری بستی ہلاک ہو گئی۔ وہ نبی تشریف لائے اور آنے کے بعد اس عابد و زاہد سے ملاقات کی، رقاصہ کا گھر محفوظ تھا۔ اس زمانے کے پیغمبر نے پوچھا اللہ سے، مولا پوری زمین پر تیرا عذاب آیا، لوگ جل کر خاکستر ہو گئے، مکانات جل گئے، حتیٰ کہ تنکا تک باقی نہ رہا، لیکن ایک رقاصہ جس کے
गुनाह, जिसके जरायम, जिसकी बुराइयां लोगों के सामने रोजे रोशन की तरह आया है, उसका मकान कैसे महफूज रहा और उसके घर में आबिद जाहिद को भी पना लेनी पड़ी, तो अल्लाह की तरफ से हुक्म आया, ऐ मेरे पैगंबर, एक कुत्ता जिसको खुजली हुई थी, ये सरकार बंदा नवाज के मल्फूजात में से है। फरमाते हैं सरकार बंदा नवाज के उस जमाने के पैगंबर को वही आई, एक कुत्ता जिसको खुजली हुई थी वो इस बस्ती में आया था, बस्ती के लोगों ने उसकी इतनी पिटाई की कि उसकी टांगे तोड़ दी, वो कुत्ता जब चलने के काबिल न रहा और वो अधमरा हो गया, मरने के करीब हो गया, तो यही रक्कासा थी, उसने कहा ये है तो कुत्ता लेकिन अल्लाह की मखलूक है, मेरे अल्लाह की मखलूक है, उसने उसके जख्मों पर मरहम रखे, उसे पानी पिलाया, अल्लाह को इसकी यही अदा पसंद आई और अल्लाह ताला ने इस रक्कासा को अपनी बारगाह में मकबूल बनाया। और जिन लोगों ने उस कुत्ते पर डंडे बरसाए थे, सिर्फ कुत्ते पर जुल्म करने की वजह से अल्लाह ने पूरी बस्ती को हलाक फरमा दिया। ये इस्लाम की तालीम है, अगर कुत्ते पर डंडे बरसते हैं तो बस्तियां हलाक हो जाती है, बस्ती को हलाक कर दिया जाता है, और जख्मों पर मरहम रखने वाली रक्कासा अल्लाह की मकबूल बंदी बन जाती है। आप गौर फरमाएं, जब कुत्तों पर रहम करने से ये करम होता है तो अगर इंसान इंसानों पर रहम करे तो क्या होगा। इसीलिए मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल खल्क व अयालुल्लाह, कि ये मखलूक जो है वो अल्लाह का कुंबा है। इरहमो मन फिल अर्द व यरहमुकुम मन फिस समा, तुम जमीन वालों पर रहम करो, आसमानों का खालिक तुम पर रहम फरमाएगा। मेरे प्यारे आका अलैहि सलाम के प्यारे दीवानों, अपनी गुफ्तगू को समेटते हुए अर्ज करूं, आज इंसानियत मोहब्बत की प्यासी है, प्यार की प्यासी है, लोगों का हाल ये है, घर घर जहन्नम कदे बन चुके हैं। ये यकीनन हमें मोहब्बतों को बहुत आम करना है, लेकिन आज हमारे घर के लोग हमारी मोहब्बतों के लिए प्यासे हैं। एक शौहर बीवी को प्यार नहीं देता, एक भाई अपने भाई को प्यार नहीं देता, एक पड़ोसी अपने पड़ोसी को प्यार नहीं देता, जबकि हम मोहब्बतें तकसीम करने के लिए आए थे। आइए इख्तितामी तौर पर मैं अपनी गुफ्तगू को इख्तिताम पर पहुंचाते हुए अर्ज करूं कि जब एक दिन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश थे आका, उम्मुल मोमिनीन अम्मी जान आयशा सिद्दीका से आका ने फरमाया, ए आयशा, मैं आज तू जो मांगेगी मैं तुझे अता कर दूंगा, तू जो मांगेगी मैं तुझे दे दूंगा। आयशा मांग, क्या मांगना चाहती है? उम्मुल मोमिनीन अम्मी जान आयशा सिद्दीका ने कहा, या रसूल अल्लाह, जब आपका दरियाए करम जोश पर है, आप देना ही चाहते हैं, तो मैं किसी से मशवरा कर लूं और पूछ लूं कि आपसे मांगू तो क्या मांगू, इसलिए कि ये रसूल वो रसूल है जिनकी चौखट से कभी कोई ना नहीं सुनता, ये वो करीम आका है, ये दरबारे मोहम्मद है, यहाँ मिलता है बेमांगे, अरे नादा यहाँ दामन को फैलाया नहीं करते, वाह क्या जूदो करम है, शहे बतहा तेरा नहीं सुनता ही नहीं, मांगने वाला तेरा, मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं, दुर्बे बहा दिए हैं, वो अपनी गली में वो रवादारे सदा हो, जो भीख लिए राहे गदा देख रहा हो, आता है फकीरों पे इन्हें प्यार कुछ ऐसा, खुद भीख दे और खुद कहे ममता का भला हो। सैयदा माँ आयशा सिद्दीका ने कहा, देना ही चाहते तो मैं मशवरा कर लूं। सैयदा आयशा सिद्दीका अपने अब्बा जान सिद्दीक अकबर की बारगाह में गई, अब्बा जान हुजूर मुझसे बहुत खुश है, आज कुछ देना चाहते हैं, मैं क्या मांगू? सिद्दीक अकबर ने कहा, सरकार अगर देना चाहते हैं तो कहना, या रसूल अल्लाह, आपने जब अल्लाह की बारगाह में बहुत कुर्ब हासिल किया, आओ अदना के मकाम पर पहुंचे, काबा कौसैन की हदों में पहुंचे, तो उस वक्त अल्लाह से जो रास की बातें हुई, फअहा इला अब्दिही मा औहा, उसमें से कोई एक बात आप मुझे बता दें। आकाए करीम की बारगाह में आई और अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने जो अल्लाह से रास की बातें की उसमें से कोई एक बात आप मुझे बता दें। मेरे आका ने मुस्कुरा कर कहा, ये मशवरा अगर तुम्हें कोई दे सकता है तो सिवाय अबू बकर के कोई नहीं दे सकता, अबू बकर ये मशवरा दे सकता है। फिर मेरे आका ने फरमाया, सिद्दीका, जब मैं अपने अल्लाह की बारगाह में काबा कौसैन की हदों में पहुंचा तो मेरे अल्लाह ने फरमाया, महबूब, जो तेरे उम्मती टूटे हुए दिलों को जोड़ दिया करेंगे, मैं उनको बगैर हिसाब किताब जन्नत अता करूंगा, जो टूटे हुए दिलों को जोड़ेंगे मैं उनको बगैर हिसाब किताब जन्नत अता करूंगा। आज दिल तोड़े तो जाते हैं,
लेकिन दिल जोड़े नहीं जाते। और पैगाम इंसानियत का यही है, दिल जोड़ो, दिल जोड़ो। इसलिए कि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, जो लोगों के दिलों को जोड़ते हैं अल्लाह उन्हें अपनी रहमत से जोड़ लेता है। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दिलों को जोड़ने वाले कयामत के दिन अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह के अंदर इस हाल में आएंगे कि अल्लाह तबारक व ताला का मुनादी निदा देता होगा, ऐ लोगों, ये वो हैं जिन लोगों ने अल्लाह के बंदों के दिलों को जोड़ा था। इस सिलसिले में हजरत सैयदना इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह एक जंगल से तशरीफ ले जा रहे हैं। जंगल से जाते हुए आपने क्या देखा, एक बेहश्ती है पानी बेचने वाला, वो कहता है लोगों मेरा पानी खरीद लो, लोगों मेरा पानी खरीद लो, इसलिए कि सुबह से किसी ने मेरा पानी नहीं खरीदा, इसलिए पानी खरीद लो वरना मैं अपने बच्चों के लिए क्या लेकर के जाऊंगा। इमाम हसन बसरी और उनके मुरीदीन रोजे से थे, इमाम ने पैसे दिए पानी खरीदा और बैठ करके पानी पीने लगे, तो मुरीदीन ने कहा हुजूर आपका रोजा है आपको याद नहीं, आप पानी पी रहे हैं। इमाम हसन बसरी ने फरमाया मुझे याद है कि मेरा रोजा है, ये मेरा रोजा नफिल रोजा है, अगर ये नफिल रोजा आज टूट गया तो कल मैं इसकी कजा कर लूंगा, लेकिन अगर इस बंदे का दिल टूट गया तो मैं इसकी कजा कब करूंगा, इसलिए इसका दिल न टूटे मैंने अपना रोजा तोड़ दिया। टूटे हुए रोजे की कजा है, टूटे हुए दिलों की कजा नहीं की जा सकती। ये हमारे रसूल का, सूफिया का, हमारे उलमा का पैगाम है। मुझे इतना ही वक्त दिया गया इसलिए मैं अपनी गुफ्तगू को बिल्कुल वक्त पर इसलिए खत्म कर दूं, कहीं ऐसा ना हो कि मेरी गुफ्तगू तवील होने से किसी का दिल टूट जाए, इसलिए मैं अपनी गुफ्तगू को अपने वक्त पर खत्म करना चाहता हूं, क्योंकि मसला है फिकाए हनफी का, शवाफी भी मौजूद हैं, अहनाफ के यहाँ मसला है। अगर सारी जमात चाहती हो कि इमाम साहब लंबी किरत करें, एक मुक्तदी चाहता हो कि इमाम साहब शॉर्ट किरत करें, तो इमाम पर वाजिब हो जाता है कि वो शॉर्ट किरत करें, इसलिए कि अगर उसने किरत तवील की है और किसी मुक्तदी का दिल दुखा है तो उसका लंबी किरत करना अल्लाह के नजदीक हराम हो जाता है। ये फिक्र हनफी का मसला है जिसको इमाम ने फतावा रजिया शरीफ में नकल फरमाया है। तो जब दिलों का ख्याल करते हुए किरत छोटी की जा सकती है तो तकरीर लंबी कैसे की जा सकती है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमाते हैं कि मैं तवील किरत करना चाहता हूँ लेकिन मेरे पीछे बूढ़ों का और बच्चे वाली माओं का ख्याल करते हुए मैं किरत को छोटी कर दिया करता हूँ, इसलिए कि उन माएं भी मेरे पीछे जमात में शामिल है जिनके बच्चे दूध के लिए रो रहे होंगे। तो मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, इस्लाम की मुकम्मल तालीमात इंसानियत के एहतराम पर है, हमें उसे महसूस करना होगा। और अल्हम्दुलिल्लाह शेख साहब मदारिस के जरिए, कॉलेजेस के जरिए, स्कूल्स के जरिए ये सारे कामों को अंजाम दे रहे हैं, हम उन्हें मुबारकबाद पेश करते हैं और ये कहते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नी दावत इस्लामी भी इस मिशन में आपके साथ साथ है। अल्हम्दुलिल्लाह एहतराम इंसानियत का पैगाम दुनिया के कई मुल्कों के अंदर हुजूर अमीर सुन्नी दावत इस्लामी और मुबल्लिगीन सुन्नी दावत इस्लामी लेकर के पहुंच रहे हैं, बिफज़्ल ही ताला इसके बेशुमार फवायद हम देख रहे हैं। अल्लाह ताला हम सबको इंसानियत का एहतराम करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मुफ्ती साहब बहुत शुक्रिया। मानव भारत हिवे निमेरी निरीक्ष सुल्तानुल उलमा एपी उस्तादरा मानवीय संदेश।